بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم students, welcome to the new lecture of class 5th English. Students, take out page number 9. Question number 2. In this lecture we will talk about punctuation marks. Punctuation mark. Punctuation marks such as full stop, comma, or question mark used in writing to separate sentences. Used in writing to separate sentences, separate the sentences and their elements to clarify meanings. Full stop. Comma and full stop are the most frequently used punctuation marks. We put a full stop at the end of sentence. The sign used for full stop is this one. Okay, full stop hum kab istemal karte hai? Full stop hum istemal karte hai, put a full stop at the end of sentence. Sentence ke last mein hum istemal karte hai, hum use karte hai. और उसका जो साइन है वो आपको नज़र आ रहा होगा, ये साइन है, ये जो डॉट है ये फुल स्टॉप की साइन है. सेंटेंस के लास्ट में हम इस्तेमाल करते हैं फुल स्टॉप. तो ये जो सेंटेंसेस है ये आप देखें नीचे, जो सारे सेंटेंसेस के लास्ट में फुल स्टॉप यूज़ हुआ है. तो आई टोल्ड यू बिफोर दैट full stop is used at the end of sentence. Like for example, Arif is my good friend, so yahan par full stop use hua hai. Please don't be late, yahan par use hua hai. In sare sentences mein full stop sentence ke last mein use hua hai, to hum use karenge full stop sentence ke last mein. Sab sentence khatam ho jata hai to hum full stop ka istemal karte hain. I can swim, yahan par use hua hai. The bird is sitting on a branch, yahan par use hua hai. Ehsan is good at drawing, yahan par bhi full stop use hua hai. It's snowing heavy today, yahan par. They all enjoyed playing baseball, yahan par bhi. And there is a rainbow in the sky, yahan par bhi use hua hai. Now capitalization. Capitalization hum kab istemal karte hain? Capitalization, capital letter is used. Capital letter हम कब इस्तेमाल करते हैं? हमें कब इस्तेमाल करना चाहिए? दो जगहों पर. एक जो है at the start of a sentence, जब हम sentence start करते हैं तो हमारा letter जब हम first letter start करते हैं तो हमेशा it will always be the capital. Like for example, I live in a city, so I is a capital here. Ali is my best friend, so Ali में ये ए आपको नजर आ रहा है, ए इज अ कैपिटल. सो एट द स्टार्ट ऑफ अ सेंटेंस हम इस्तेमाल करते हैं. ओके, और कैपिटल लेटर और कौन सी जगह पे इस्तेमाल करना चाहिए? फॉर प्रॉपर नाउन्स. जो प्रॉपर नाउन्स प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने आपको बताया भी था कि प्रॉपर नाउन जब होगा तो उसको हम कैपिटल लेटर से स्टार्ट करते हैं. प्रॉपर नाउन में हम कैपिटल लेटर यूज करते हैं. एंड एट द स्टार्ट ऑफ सेंटेंस, स्टार्ट सेंटेंस के स्टार्ट में वी कैपिटल लेटर यूज होगा. एंड फॉर प्रॉपर नाउन्स वी आल्सो यूज कैपिटल लेटर. फॉर एग्जांपल, आई लिव इन अ सिटी, सो आई इज कैपिटल है. अली इज माय बेस्ट फ्रेंड, अली स्टार्ट में अगर देखें तो अली सेंटेंस के स्टार्ट में अली, सो अली यहाँ पर ए कैपिटल है. ही इज ऑलवेज बिजी, ही की तरफ जब आप देखें तो ही में एच कैपिटल है, तो ये सेंटेंस का स्टार्ट है, तो ही एच इज कैपिटल है. आई लिव इन क्वेटा, आई यहाँ पर यूज हुआ है कैपिटल क्योंकि सेंटेंस शुरू होता है. एंड क्वेटा तो सेंटेंस के लास्ट में भी क्वेटा क्यों कैपिटल किया गया है? क्योंकि सेंटेंस के लास्ट में है, बट इसलिए यूज किया हुआ है क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है. Quetta is a proper noun, so that is why Q is capital here. Capitalize the proper nouns. यहाँ पर C capital है,
वी एडमायर द गेम ऑफ मिसबाउल हक। डब्ल्यू इज कैपिटल है बिकॉज सेंटेंस शुरू होता है एंड मिसबाउल हक इज अ प्रॉपर नाउन, सो यहाँ पर एम इज कैपिटल, सो दैट इज वाई वी यूज कैपिटल लेटर एट द स्टार्ट ऑफ अ सेंटेंस एंड फॉर प्रॉपर नाउन्स। Now, look at this. Copy these sentences and add capital letters and full stop where needed. इसको आप कॉपी करें, दोबारा लिखें, या ये इस तरह भी लिख सकते हैं, जहाँ पर फुल स्टॉप की ज़रूरत होती है वो आप लिखें, और जहाँ पर कैपिटल लेटर की ज़रूरत होती है आपने यहाँ लेकर लिखना है, ठीक है, दोबारा लिखें इसको। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने अगर दोबारा लिखेंगे तो आपने क्या करना है कि I told you that capital letter, जब हम sentence start करते हैं तो capital letter से start करते हैं, तो यहाँ पर W जो है ये क्या है, small है, तो W को आपने यहाँ पर इस W को आपने capital करना है, and last में यहाँ पर full stop use नहीं हुआ है, यहाँ पर आपने full stop use करना है, और इस W को आपने क्या करना है, इसको capital करना है। Next one is last year, L को capital करें, यहाँ पर मरी, मरी इज अ प्रॉपर नाउन, सो आई टोल्ड यू दैट एंड प्रॉपर नाउन वी शुड कैपिटलाइज द फर्स्ट लेटर ऑफ दैट वर्ड, सो मरी यहाँ पर एम को क्या करें, एम को कैपिटल करें, एंड यहाँ पर फुल स्टॉप के बाद हमेशा जो सेंटेंस स्टार्ट होता है ये भी कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है, तो इट में यहाँ पर आई इसको कैपिटल करें एंड यहाँ पर फुल स्टॉप लगाएं। प्लेजेंट। अमीर, यहाँ पर अमीर सेंटेंस स्टार्ट होता है तो अमीर ए को कैपिटल करें, वांटेड टू फ्लाई प्लेन सो ही जॉइंड द पैफ, यहाँ पर पाकिस्तान एयरफोर्स, तो यहाँ पर आपने पीएफ पाकिस्तान एयरफोर्स, यहाँ पर आपने फुल स्टॉप यहाँ पर यूज़ नहीं हुआ है, तो आपने यहाँ पर क्या करना है, फुल स्टॉप लगाना है। व्हेन आई मूव टू लाहौर, व्हेन मैं यहाँ पर व्हेन सेंटेंस स्टार्ट होता है मगर कैपिटल लेटर से स्टार्ट नहीं हुआ, यहाँ पर W को आपने कैपिटल करना है, लाहौर में L को कैपिटल करना है, यहाँ पर L को कैपिटल करें एंड द लास्ट यहाँ पर फुल स्टॉप लगाएं। आफ्टर स्पीकिंग टू उज़्मा, आफ्टर सेंटेंस स्टार्ट होता है मगर कैपिटल लेटर से स्टार्ट नहीं है, दैट इज़ वाई यू शुड यूज़ कैपिटल लेटर है, आफ्टर A को कैपिटल करें, आई वेंट होम इट वॉज इट, यहाँ पर I को कैपिटल करें एंड लॉन्ग लास्ट वन इट वॉज अ लॉन्ग डे, सो यहाँ पर फुल स्टॉप लगाएं। सो इट्स इनफ फॉर टुडे स्टूडेंट्स, फॉर योर होमवर्क यू शुड राइट ए पैराग्राफ, आपने एक पैराग्राफ लिखना है और उसमें कैपिटल लेटर्स और फुल स्टॉप का सही तरह से इस्तेमाल करना है, जो भी पैराग्राफ आप लिखें, जहाँ से भी लिखें, जो भी पैराग्राफ आप लिखना चाहते हैं, मगर आपने क्या करना है कि एक पैराग्राफ लिखें और उसमें फुल स्टॉप और कैपिटल लेटर का सही इस्तेमाल करें। सी यू इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट क्लास। अल्लाह हाफिज़। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यन्फ़अना वज़िदना इल्मा।